We have one of Indore's best leading coaches. We have Mr. Sajid Lodhi. Tennis is basically bap of all racket game. Yeah. So if you know tennis, you can play, matlab, no offense, huh? Yeah. Believe me, no offense. You can play paddle also, you can play pickleball also, you can play squash and badminton, everything. Mm. But if you are playing one of those games what I mentioned, you can definitely not be good and versatile in this game. Djokovic ka maine kuch waqt pehle ek reel dekhi thi. Usse pucha ki you are gifted and you are mentally so strong. So wo kehta ki no, I want to correct you over here. To wo jo interviewer hai wo bol aage bolte jaate hain, bola no, you please stop here. क्योंकि वो इतना ऑफेंड हो गया कि जब उसको बोला दैट यू आर मेंटली गिफ्टेड, तो उसने बोला भाई ये नहीं है, आई हैव बीन वर्किंग फॉर इट. एंड ही सेड दैट द अमाउंट ऑफ स्वेट व्हिच इज कमिंग आउट ऑफ माय ओपोनेंट दैट मैटर्स टू मी. व्हेन वी आर सिटिंग आई लुक इनटू हिज आईज, व्हेन देयर इज अ बिग स्क्रीन ओवर देयर आई ट्राई टू लुक दैट व्हाट आर हिज एक्सप्रेशंस. सो दीस थिंग्स आर गोइंग टू मेक मी feel intimidated or how I'm going to intimidate my opponent. Teacher's Day, today I received a lot of messages. So 90% of the messages I have received one common line beyond Happy Teacher's Day. Thank you for being the life coach of my child. So that gives me a lot of happiness. Yours! Very nice, Acharag. Yours! Hello, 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 and welcome to the Everything Sports Podcast. And today we're serving up aces. Okay. We have one of Indore's best leading coaches. We have Mr. Sajid Lodhi, who led India to their first ever Asia-Oceania Davis Cup title in 2022. Yes. He's not only a tennis coach, but he's also an environmental advocate, and he likes to preserve local biodiversity. So, Mr. Sajid, how are you feeling? Thank you very much. Good evening. I'm really good. सजिद सर, लेकिन फर्स्ट क्वेश्चन हमारा जो एकदम राइट ऑफ द टॉप, लाइक राइट ऑफ द रैकेट है, वो ये है कि आपके थॉट्स क्या हैं पिकल बॉल को लेके. डू यू थिंक पिकल बॉल आप लोग भी लेकर आ गए हैं पिकल बॉल. ऑल राइट, ये पिकल बॉल इज लाइक वन अनदर स्पोर्ट, इट्स नोवेयर टू बी कंपेयर्ड विद टेनिस. इट कैन ऑल्दो बी प्लेड ऑन अ टेनिस कोर्ट, बट इट इज फार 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 easier sport. Tennis is far more complex and it takes long. Tennis is basically bap of all racket game. So if you know tennis, you can play matlab no offense, believe me, no offense. You can play paddle also, you can play pickleball also, you can play squash and badminton, everything. But if you are playing one of those games what I mentioned, you can definitely not be good and versatile in this game. So like, so my question is, why tennis? Like, जब आप बड़े हो रहे होते हैं तब आपका काफ़ी ज़्यादा काफ़ी डाइवर्स स्पोर्ट्स को लेकर आपका एक रहता है कि नो आप क्रिकेट भी खेलते हैं, सब कुछ खेलते हैं, बट वाई टेनिस? एंड अगर टेनिस है तो इतने साल बाद भी टेनिस क्यों? टेनिस का रीज़न ये है कि टेनिस में चीज़ें ज़्यादा सीखने को मिलती हैं, बिकॉज द बॉल विच कम्स बैक टू यू, इट कम टेक्स ओनली 1.5 सेकेंड एंड इट हैज़ गॉट लॉट ऑफ वेरिएशन. इट हैज़ गॉट वेरिएशन ऑफ हाइट, लेंथ, स्पीड, डायरेक्शन एंड स्पिन. तो ये पांच डायरेक्शन आपको किसी और स्पोर्ट में नहीं मिलेंगे. तो अगर आप डेवलप भी होना चाहते हैं मेंटली, फिजिकली, तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है. और ये ऐसा होता है कि आप कोई बहुत बड़ी ट्रिग्नोमेट्री प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होते हैं. तो व्हेन यू आर प्लेइंग टेनिस, एट द सेम टाइम यू वुड बी शार्पनिंग योर ब्रेन ऑल्सो टू बिकम अ better mathematician or a technocrat also. So it is the first sport for all IAS officers, all IPS officers, to keep them mentally and physically fit. That's really nice. Yes. But आपका एक educational background भी काफ़ी ज़्यादा रहा है. मतलब मैं चाहूँगा एक बार आप थोड़ा बताएं कि आपके पास educational wise आपके पास क्या क्या degrees हैं. आप बताइए ना, आपको पता है तो. So basically मुझे जहाँ तक मालूम है, you have done your master's in finance. Yes. Also you have done your in marketing. Yes. You have done your diploma in statistics. Yes. And you have done one more course, if I'm like
Human resource? Human resource. You, yes. you have also done, yes, your diploma in human resource. Human resource. Yes. I actually have a question. Yes. Finance, marketing and statistics, okay. I get. Human resources, thank you. Very important. You know, because I wanted to handle my tennis academy. And to handle the tennis academy, I had to have a lot of people around me. My coaches, physiotherapist, nutritionist, performance enhancer, physical trainers. So I have a decent team of these people, and you know, they have their own problems, and they have a schedule, and they have a lot of resentment and all these things. So I wanted to solve all these things and to touch their bases personally. So of course, human resources helps a lot. Okay, na kahin important bhi hai, right? Like human resource tells you about how to manage people and teams, right? 100%. It is, yeah, it is very, very important. So like, but ये जो हाँ, so basic my question to you कि इतनी सारी degrees का क्या लेना देना है, मतलब क्या? वो तो it has to do with पढ़ाई. So you know, I like to educate myself. I have educated myself enough in the tennis also, and nothing is enough actually. But I continue to educate myself even more. I keep going for worldwide coaches workshop, yes, Asian coaches workshop, yes, national coaches workshop. We organize workshops here in Indore for our coaches. I read books on tennis, beyond tennis, on nature, कुछ शायरी में और ज़रूरत होती है। But ये किसी का influence था क्या कि ये आप हमेशा से चाहते थे कि मैं tennis और education को side by side लेके चलता रहूँ? Educate, were you more into studying or were you more into sports? Nee, I have always been a sportsman, and I have traveled a lot as a sportsman. And while I was traveling, you know, I learned one thing, that if you have to educate yourself, you have to keep traveling. And I met a lot of people. I used to travel in train, buses, public transports. So somehow I got exposed to a lot of people who had enough knowledge. And these people were sharing their experiences with me. And these experiences served me so much that as on date, I feel कि अगर मैंने वो ट्रैवल नहीं किया होता तो मैं मतलब नॉलेज डिप्राइव्ड होता प्रॉबेबली. तो उसकी वजह से, और फिर ऑफ कोर्स दे गिव यू लिंक एंड देन यू टेक इट फर्दर इफ यू हैव द इंटरेस्ट इन द सेम. दैट्स रियली नाइस. बीइंग अ टेनिस प्लेयर एक अलग चीज होती है, एंड टू हैव योर ओन अकेडमी इज अ डिफरेंट थिंग. वो जर्नी कैसा रहा है कि एज अ प्लेयर टेनिस आपके लिए गया था, एंड एज अ लाइक यू नो द मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ टेनिस क्लब, इसमें आपका दोनों के अपने अपने चैलेंजेस थे. एज अ प्लेयर आई हैड टू ट्रेवल अ लॉट एज अ प्लेयर, एंड यू नो देन इन 1993 बीइंग अ 12 ईयर ओल्ड बॉय, आई वाज ट्रेवलिंग फ्रॉम इंदौर टू चंडीगढ़ विदाउट रिजर्वेशन, वेयर आई वुड गो फ्रॉम इंदौर टू दिल्ली, देन दिल्ली टू अम्बाला, एंड अम्बाला टू चंडीगढ़, देन आई रिजर्व माई होटल एंड लिव. So if I see that today for a child who is 12 year old, it is impossible. So main ye nahi kahunga ki ab vulnerability zyada hai ya tab kam thi, ab to aap touch mein bhi rehte ho. Wo challenges aise the ki parents us tarah ki risk le lete the, aur wo aap logo ko help karte the grow karne mein, magar wo aapke liye roads taiyar nahi karte the. Ab kya ho gaya hai ki parents want to prepare the roads for their kids, और वो हमेशा उनको बैकिंग देना चाहते हैं, मगर वो तरीका प्रॉबेबली उस वक्त ठीक था और आज जो पेरेंट्स कर रहे हैं थोड़ा सा वो आज के लिए ठीक है. एज अ कोच नाउ व्हेन आई सी ऑल दीज पेरेंट्स, सो आई जस्ट टेल देम टू मेंटेन अ गुड बैलेंस बिटवीन द एकेडमिक्स एंड स्पोर्ट, सो दैट इवेंचुअली इफ यू आर नॉट एबल टू गेट इनफ आउट ऑफ वन ऑफ दीज टू एस्पेक्ट्स, आप किसी के अंदर, एंड बोथ ऑफ दीज शुड कॉम्प्लीमेंट ईच अदर. ऐसा नहीं है कि इफ़ यू आर एकेडमिकली जीनियस देन यू शुड नॉट प्ले अ स्पोर्ट, और इफ़ यू आर आउटस्टैंडिंग इन स्पोर्ट देन यू शुड नॉट डू योर एकेडमिक. मगर एकेडमिक्स का ऐसा है कि इफ़ यू गो ओनली थ्रू सिलेबस एंड करिकुलम, इट्स नेवर गोइंग टू हेल्प यू. और स्पोर्ट्स को अगर आप सिर्फ एक्सीलेंस के लिए खेलो और नॉट फॉर फन एंड फॉर योर डेवलपमेंट, देन इट इज़ नॉट इनफ. सो सर लाइक मेरा क्वेश्चन अभी ये भी है इस चीज़ में कि टेनिस पहले क्या था, लाइक व्हेन यू वर स्टार्टिंग तब क्या था टेनिस, एंड टेनिस अब क्या हो गया? बिकॉज आई एम स्पेशली हियर इन इंदौर. हाँ, हियर इन इंदौर. और अभी अगर इतनी फैसिलिटीज़ हैं तो उस टाइम पे क्या कितनी फैसिलिटीज़ थी जो कि नहीं थी उस टाइम फैसिलिटीज़?
हम जहाँ बैठे हैं अभी इंदौर टेनिस क्लब में और वी टॉक अबाउट द स्कूल्स बी दैट डेली कॉलेज और अदर स्कूल्स यू नो दे हैव गॉट फैंटास्टिक इंटरनेशनल लेवल फैसिलिटीज एज ऑन डेट दीज कोर्ट्स आर वन ऑफ दोज कोर्ट्स विच हैव होस्टेड बेस्ट टूर्नामेंट्स इन द कंट्री डेविस कप यहाँ पर हुआ है यहाँ पर ATP चैलेंजर हुआ है फॉर लेडीज फॉर मैन WTA हुआ है टॉप प्लेयर्स ऑफ द कंट्री हैव प्लेड ओवर हियर तो फालतू का जोक बट प्लीज सो टेनिस हैव डेवलप्ड इन इंदौर इन MP इन मेनी फोल्ड्स आज इंदौर में वी हैव मोर देन 150 कोर्ट्स आई बिलीव और तब डू वी रियली हैव 150 ओह यस वी हैव गॉट कोर्ट्स इन टाउनशिप्स वी हैव गॉट कोर्ट्स इन स्कूल बट लाइक ये जो 1500 कोर्ट्स हैं क्या इनकी क्वालिटी 150 कोर्ट्स हैं ये मतलब उनकी क्वालिटी कैसी है क्वालिटी कोर्ट्स अब क्या होता है कि दे आर डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चर स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनीज दे आर फ्यू विच आर डूइंग अ वंडरफुल जॉब तो मैं कहता हूँ कि 150 में से एटलीस्ट 60-70% कोर्ट्स तो गुड स्टैंडर्ड के दे आर वेरी वेरी गुड दीज आर ऑल हार्ड सर्विस यस दे ऑल आर हार्ड सर्विस एक इंडिया में एक मेजॉरिटी है कि लाइक हार्ड सर्विस पे ज़्यादा ट्रेनिंग होती है यू नो लाइक हाउ स्पेन हैज द क्ले कोर्ट वाला थिंग लाइक डू यू थिंक इंडिया इन द फ्यूचर ऑब्वियसली विल हैव मोर लाइक इक्वल पार्टीशन बिटवीन क्ले ग्रास एंड सिंथेटिक ग्रास वी विल नेवर हैव सो वॉट एवर नंबर ऑफ ग्रास कोर्ट्स वी हैव इन दिल्ली और जयपुर और लखनऊ एंड अलीगढ़ एंड प्लेसेस लाइक दिस दे विल रिमेन इफ दे आर गोइंग टू होल्ड दी बट व्हाई It's very very difficult to maintain. To run one grass court, you should have three. Okay. So you play on one on first day, on another one on second day. So because grass takes time to recover and regrow. So. But do you think that is because of the Indian weather, or it's just that we cannot maintain like such high standard or high expensive courts? नहीं अब यू हैव टू हैव दिस मच ऑफ स्पेस टू स्पेयर एक्चुअली और ऑफ कोर्स मेंटेनेंस इज वेरी वेरी हाई देन कम्स क्ले कोर्ट वेयर द कैपिटल एक्सपेंडिचर माइट बी लिटिल लोअर बट देन यू हैव द मेंटेनेंस कॉस्ट ओवर देयर बट एज यू आर आस्किंग मी डू वी आर वी एक्सपेक्टेड टू हैव द राइट सेगमेंटेशन बिटवीन नंबर ऑफ ग्रास कोर्ट्स एंड ऑल दीज तो ग्रास कोर्ट्स डेफिनेटली वी मे नॉट हैव मोर बट विल हैव मोर क्ले कोर्ट्स इन द कमिंग फ्यूचर फॉर टू रीजंस it is lesser taxing to your body because there is lesser friction over there you slide and you don't feel as tired and beyond that as the tennis is growing people are looking towards the European circuit and to play good in European circuit you should play and practice on the same surface over here also so we are already having more clay courts now and in the future we'll have even more do you think the dietary plan of Indian players and weather affects somewhere down the line our growth to become you know an elite tennis player but that's just a myth that's not a myth that is one of the reasons but genetics is also one of the reasons because what do you mean by that sorry what do you mean by that genetically every country has developed a kind of athletes in a specific sport and then for any athlete to evolve or a community to evolve in any other sport takes far more longer so probably if we started emerging good tennis players with the existing infrastructure so 10 years down the line you'll see a better result so if we talk about the economical growth and the aspect of economy suppose we see Chinese are doing good in all the sports so in tennis also because they got liberalization in year 1979 we got this in 1991 to ye jo 12 saal ka waqt hai probably uski wajah se hum eventually old strong ho jayenge hum globalization ab aa chuka hai cheeze hamare tak bhi pahunch rahi hain so it is possible that we are going to grow aur diet ka definitely see as a sportsman everybody needs lot of protein or protein deficient to hamare yahan ka har banda hai yes if I am 80 kg I need 120 grams of protein every day yeah.
एंड टू रीच दैट 120 ग्राम्स एवरी डे यू नो इफ आई गो एंड ईट ओनली ब्रोकली सो 1.25 kg of broccoli will give me only 20 grams of protein whereas 100 grams of chicken or fish would give me 20 to 25 grams and we are dominantly vegetarians yes and if we are non-vegetarians then we might not eat non-vegetarian food in the same manner what a European would do jo wo steaks khate hain wo jo ग्रिल्ड खाते हैं हम उसको ग्रेवी में खाते हैं ग्रेवी में खाने से क्या होता है कि इतनी सारी ग्रेवी हो गई इसमें एक फिश है तो हो गया या फिर अंडे खाओ आप 10 अंडे खाओगे तो 6 ग्राम के हिसाब से तो भी 60 ग्राम हुआ बट सर लाइक इसमें आप उस चीज़ को मतलब आपका क्या कमेंट रहेगा उसमें कि जहाँ पे फॉरेन कंट्रीज में जो प्लेयर्स हैं उनकी अकेडमीज में वो लोग ज्वाइन कर देते हैं आई थिंक ये हमारे हर स्पोर्ट्स का एक क्वेश्चन कॉमन रह ही रहा है विच इज़ कि दे स्टार्ट अर्ली दे स्टार्ट अर्ली एज इन कि बाय द टाइम अ किड इज लाइक 7 year old और 8 year old वो अकेडमी में जा सकता है प्रैक्टिकली एंड थियोरेटिकली उसको उस गेम्स के बारे में बता दिया जाता है वी स्टार्ट If a European is giving his or her peak at the age of 22, 23, 24, so an Indian or an Asian would give after that, 25, 26, 27. We are genetically like this. Aap dekhe na, when did Sachin Tendulkar play his best cricket? Or when Leander Paes played his best tennis? Or Vishwanathan Anand? Or Rohan Bopanna for that matter? Yeah. He's world number one today. Then he is 43 years old. Yeah. So you would not see this with a European who is so old and still would be doing it. So Rohan Bopanna, जब हम जैसे इसकी बात करें कार्लोस की, तो वो आज 19 साल का है and he's playing best tennis in the world. But for him to maintain this peak until he is 40 is just impossible. So they start early, they peak early. They mature early, they decline early. With us, same cycle after 4 years. But that doesn't allow us or give us the license to start late. And tennis is a late specialization sport. So that doesn't mean that you have to start the sport late. But the specialization in the game will begin little later. Before that, you have to do a lot of foundational work. So that foundational work has to be done, whether it be in tennis or in football or in basketball, that would look the same. So I would want my child to go to nursery school. Irrespective, I would want my child to be a technocrat or a doctor or an IAS officer or a sportsman. बाद में उसको specialization कराऊंगा 12वीं में. तो जब 12th के अंदर उसका specialization, इसी तरह से sports में भी. तो sir, like talking about the diet, there's a very famous example of a player who's on the top of his game, kind of Djokovic. Yeah. Who's also vegan. So. Yes, he is vegan. सबसे पहले वो ग्लूटेन इंटॉलरेंट उसको मालूम पड़ा तो उसने ग्लूटेन फ्री डाइट और रिसेंटली उसने मतलब रिसेंटली नहीं अब तो बहुत वक्त हो गया नाउ ही इज अ वीगन सो सर डू यू लाइक बिलीव कि हां कोचेस विल आल्सो स्टार्ट बीइंग अकोमोडेटिंग टुवर्ड्स डाइट्स एंड स्टार्ट गिविंग नहीं बट मुझे जाना है आई एम जस्ट टॉक फॉर द इंडियन पर्सपेक्टिव राइट बिकॉज़ देयर आर अ लॉट ऑफ पीपल आर वेजिटेरियन राइट So instead, we can eliminate non-vegetarian from the diet completely, even as an athlete, and that shouldn't hold up. Yeah, because Djokovic ke upar kaun hai? If he can maintain and perform at that level, then why can't we? Exactly. Yeah. So that is my question. He's a Djokovic. Try to understand. You know, you cannot pick up one person and set an example based on that. You have to work on averages. So, agar I don't advocate a non-vegetarian diet or I don't say that vegetarian diet would not be good. If you need this much of protein, if you need this much of vitamins, this much of minerals, you should have them.
अब वो आपको जिस सोर्स से आ रहा है आओ, अगर आप ग्लूटेन इनटॉलरेंट हो definitely you should not take gluten. If you are lactose intolerant, you should not have lactose. तो likewise फर्क नहीं पड़ता आप क्या खा रहे हो, आप जो खा रहे हो उसका कैलोरी काउंट क्या है और उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या है, that is important. Sir, what is more important for you, technique or mental toughness? देखिए, you start your tennis with technical development. Then you reach the technical excellence. Then you have to become physically fit and physically enduring. And after all this, to win matches, you have to combine all these things with your mental fitness. Okay, that's. But at the same time, mental fitness के लिए लोग training क्या करते हैं? Visualization करते हैं. वो लोग सच बोल रहे हो, मतलब क्या होता है कि हाँ, मतलब अभी जोकोविच का मैंने कुछ वक्त पहले एक रील देखी थी, उसके अंदर वो कह रहा है कि उसको उससे पूछा कि यू आर गिफ्टेड एंड यू आर मेंटली सो स्ट्रॉन्ग, तो वो कहता कि नो नो आई वांट टू करेक्ट यू ओवर हियर, तो जो इंटरव्यूअर है वो बोल आगे बोलते जाते हैं, बोला नो नो यू प्लीज स्टॉप हियर, क्योंकि वो इतना ऑफेंड हो गया कि जब उसको बोला दैट यू आर मेंटली गिफ्टेड, तो उसने बोला भाई ये नहीं, आई हैव बीन वर्किंग फॉर इट, एंड ही सेड दैट द अमाउंट ऑफ स्वेट व्हिच इज कमिंग आउट ऑफ माय ओपोनेंट दैट मैटर्स टू मी, आई वॉच दैट व्हेन वी आर सिटिंग, आई लुक इनटू हिज आईज, व्हेन देयर इज अ बिग स्क्रीन ओवर देयर आई ट्राई टू लुक दैट व्हाट आर हिज एक्सप्रेशंस, सो दीज थिंग्स आर गोइंग टू मेक मी feel intimidated or how I'm going to intimidate my opponent. So player 1 in the world and player 50 in the world might have the same kind of game, but how they are able to be stable on court between the points that makes all the difference. This fellow, I'll tell you, that's Willander, he said that the tennis matches are won during changeovers. So how come in changeovers? Because you come, you sit, you put your towel like this, and then you are thinking. And if you are thinking positive, then you are going to be stronger. So positive affirmation, positive talks, good rituals, good body language. So you just have to control something which is in your control. My opponent is not in my control. So the wind which is flowing at whatever speed is not in my control. The service what my opponent would do is not in my control. What is in my control is my body language. The smile on my face, the glitter in my eyes. So that's all. So sir, like talk about India versus the rest of the world in terms of techniques. I remember a big, I think it was you only, giving a small demo here, and then you had come back from a tour. All right. And you were talking about how Europeans after service don't stand like bilkul center, man. They go like one side for us. But something I don't remember the exact thing, but I was also kids, I don't know. But like, ये क्या बोल रहे हैं? I was a kid and I'm old man. No, what is that? And I was like, sir, मेरा ये भी question है sir. Like, do you remember Chirag? He doesn't. I never trained. I don't remember. I trained on the Nirbhay sir. But you were saying you were the best in ITC, no? पीछे ये खुद के कोर्ट पे जब खुद खेलते थे तब बेस्ट है ये. जब ये अकेले खेलते थे दैट टाइम यू वर द बेस्ट. रेस्टोरेंट होता था ना आज भी रेस्टोरेंट तो आज भी है, तो यू आर बेस्ट इन ईटिंग ओवर देयर. दैट वाज एन इडली रेस्टोरेंट देयर आल्सो. ये तो अभी रीसेंट पास की बात है यार. इवन आई यूज्ड टू रेलिश इडली फ्रॉम हियर. या बट लाइक सो या माय क्वेश्चन, हां, how different are the techniques might be like country to country? You talk about like, let's say receiving a serve, how different are the techniques that are taught to a 2-year-old, 3-year-old since the start? Approach mein in general there's not a much difference, execution mein difference hota hai. Aur kya hota hai ki humko hamare bachcho ko yahan pe batana padta hai, come on, stay strong, run, डू दिस डू दैट. यूरोप में क्या होता है कि आपको उनको बस ये बोलना होता है कि टॉप स्पिन मारो, आगे खेलो, पीछे खेलो,
you talk about technique, they're more driven. This is what I have seen. Our kids are somewhere, because probably I've been handling kids coming from the privileged background. So their motivational quotient is little lesser as compared to what I'm actually looking at. But what about small town players, jo ki, against all odds? Because tennis is an expensive sport. Very expensive. Yeah, matlab aapko court bhi jo hai, memberships bhi hai, brackets bhi hai, everything is... Travel eats you, that kills you. But travel to sir, har sport mein hota hoga na? Nahin, har sport ke andar aisa travel nahi hota. Yahan kya hota hai ki, the circuit is on for all 52 weeks, then you have to travel to Europe to make your, maintain your rank. और इसका ट्रेवल ज़्यादा है। एट द सेम टाइम स्मॉल टाउन प्लेयर्स में भी वो मोटिवेशन की कमी कहीं ना कहीं लगती है, या फिर उसमें है कि अगेंस्ट ऑल ऑड्स तो लाइक दे आर गिवन देयर ऑल। नहीं, अगर बच्चा इज कमिंग फ्रॉम अ बैकग्राउंड वेयर ही डजंट हैव मोर ऑप्शंस, वो मोटिवेटेड होता है। हां, वो ऑप्शन नहीं है ना, कोई और ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन और जिसके पास में बैकिंग है वो मोटिवेटेड है, तो फिर उसको हमको बहुत पुश करता है। थोड़ी सी मेहनत करूंगा और इवन दो इज नॉट की एस्पेक्ट्स यू हैव, अ चाइल्ड हैज टू बी अ वेरी गुड एथलीट। व्हाट डू यू मीन बाय दैट? चाइल्ड शुड बी एबल टू जंप, रन, थ्रो, मूव, चेंज डायरेक्शन, कैच द बॉल वेरी क्विकली विदाउट टीचिंग that individual too much. So if these aspects are there in a child, then that's made for any sport. फिर आप उसको कितना भी groom कर सकते हो, then sky is the limit. इतने साल में सर टेनिस चेंज होता हुआ होगा, राइट? मतलब मैंने सुना ऐसा कभी कि पहले बहुत ज़्यादा बैक टू बैक गेम हुआ करता था, बट नाउ इट्स मोर लाइक बेस लाइन, आई एम नॉट टू श्योर अबाउट दैट, मैं उस टर्म से ज़्यादा फैमिलियर नहीं बोल रहा हूँ। तो लाइक क्या क्या चेंज हुआ है एंड क्यों चेंज हुआ है? टेनिस क्यों चेंज हुआ है? इक्विपमेंट्स की वजह से चेंज हुआ है, बायोमैकेनिक्स इंट्रोड्यूस हो गए गेम में इसलिए चेंज हुआ है। बायोमैकेनिक्स पहले क्या होता था कि वी डिड नॉट नो हाउ साइंस इज वर्किंग, so if there is a resting inertia, there is a moving inertia, how to overcome that? So phir jab pata pada ki it's always easier to play open stance which gives you more torque, so insaan ne piche se khelna shuru kar diya to jo net pe aa rahe the unko passing shots jana shuru ho gaye, racket equipments wagera change hue to jo service ke andar power thi wo badh gayi, ye pata pada biomechanically ki leg drive se aapko aur power milegi, तो बम बम करके सर्विस करने लगे बुरा निवारक से पे। अब उसकी सर्विस को रिटर्न करने के लिए ये मालूम पड़ा कि स्प्लिट करने की जरूरत है, तो जोकोविच जैसे रिटर्नर्स आ गए वो रिटर्न करने लग गए। तो अब समझ में आ गया कि भाई सर्विस करेंगे तो रिटर्न हो जाएगा, और रिटर्न करेंगे तो पासिंग शॉट चला जाएगा, तो पीछे रहो, मौका मिले तब जाओ। तो नाउ यू हैव टू बी अ ऑल कोर्ट ग्राउंड प्लेयर टू बी अ गुड टेनिस प्लेयर। व्हाटएवर प्लेयर यू वर, आई वाज अ बेसलाइनर। Baseline. I used to love playing on the baseline, and if like हमारे court की जो width होती है वो 36 feet होती है, तो मैं पूरे 36 feet के अंदर अगर 10 ball खेलूँगा तो सब 4 and 4 मारता था, 8 कम से कम। तो किसी को भी अगर मुझसे point देना होता था तो they would try to attack my backhand and then would take point. तो अभी मैं as a coach I try to develop backhands of my kids before I go on forehand. Okay. And अभी सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट कोर्ट कौन सा होता है इंटरनेशनल लेवल पे? क्ले कोर्ट, ग्रास कोर्ट, ऐसा कुछ भी नहीं? ऐसा कुछ नहीं है। व्हाट टाइप सूट्स यू इज इम्पोर्टेंट। अब इसमें क्या होता है, टेनिस व्हाट मेक्स टेनिस मोर वर्सेटाइल एंड डायनेमिक, सिंथेटिक कोर्ट में भी सर्फेसिस होती हैं, फास्ट सर्फेस, स्लो सर्फेस, इंडोर हो गया तो और फास्ट हो गया, क्लियर कोर्ट है तो अगर उस पर पानी गिरा है उस टाइम तो स्लो हो जाता है, अगर विंड है तो तेज़ हो जाता है, इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट टू मेंटेन दैट। मगर ऐसा नहीं है कि अब व्हाट काइंड ऑफ टाइप ऑफ प्लेयर यू आर बेस्ड ऑन दैट यू हैव द अडैप्टेबिलिटी। ओके, सो लाइक बट हाउ डू यू टीच समथिंग, क्योंकि लाइक यू मस्ट हैव अ स्टाइल, राइट? कि आई लाइक बेस लाइनर्स,
तो हाउ डू यू डिफरेंशिएट बिटवीन किड्स जो कि बेसलाइनर नहीं है बट वो दूसरी चीजें अच्छी कर सकता है, तो आप उस चीज को कैसे परस्यू करते हो, स्किड को कैसे तैयार करते हो? तो वो बच्चा शॉट मारते से नेट के पास भागता है, और अगर हमको लगता है कि बच्चा इस तरह से कर रहा है एंड इफ वी हैज अ गुड अप्रोच टुवर्ड्स द नेट, देन वी डेवलप हिज नेट गेम फर्स्ट वेयर वी विल हैव हिज गुड अप्रोच, हिज वॉलीज, हिज ड्राइव वॉलीज, हिज हाफ वॉलीज, हिज ओवरहेड्स, and based on this so that he has enough confidence in himself that after approaching the net he will not lose a point. He has all the weapons ready over there. So sir, you led India ji, yes, to the Asia Oceania right Davis Cup ji. So what was the story there, like were you a coach or were you playing? No, I was a non playing captain over there. Very interesting, the tournament was scheduled in चाइना हल सॉरी, फिर वो कोविड की वजह से कुछ रेस्ट्रिक्शंस की वजह से उसको शिफ्ट किया इंडिया इन लास्ट 4 to 6 weeks. देन द सेक्रेटरी ऑफ द कंट्री फॉर टेनिस हु इज द सिटिंग सेक्रेटरी ऑल्सो साजिद दूपर बोथ हिम देन ही सेड दैट साजिद यू हैव टू लीड दिस टीम so and so and this time we should have trials on these things, this is my opinion. So and then we discussed about it, then we held a camp. Us camp ke andar humne alag alag bachcho ko bula kar unke trials karaye. Ab usme se ek aisa bachcha niche se aaya jo north east ka tha jiski rank to niche thi, but we identified this boy that he'll be able to help us lot in doubles. So humne usko identify kar liya. उसके बाद हमने वहाँ पर खूब उनकी डबल्स की प्रैक्टिस कराई, मोर देन सिंगल्स, बिकॉज वी न्यू कि हमारा फर्स्ट सिंगल्स और सेकंड सिंगल्स में से हम एक तो जीतेंगे मगर एक पक्का हारेंगे. तो अब जब हारेंगे तो हमको जो बचाएगा वो डबल्स होगा, तो हमने उस चीज़ की प्रैक्टिस करी. अब हुआ क्या कि दिस वॉज इन द मंथ ऑफ मे, फिर वो मे की बात आई, इट वॉज वेरी हॉट ओवर देयर. पर अगर बाहर गर्मी 40 डिग्री है, 44 डिग्री है, ऑन कोर्ट इट्स 50-55 डिग्री, एंड देन यू आर स्वेटिंग एज वेल, यस स्वेटिंग आल्सो, एंड आई वाज श्योर कि जापानीज, ऑस्ट्रेलियन, किवीज, चाइनीज हु आर कमिंग फ्रॉम द नॉर्दर्न साइड ऑफ इट, उन लोगों को डिफिकल्ट तो पड़ेगा. अब ये सब कुछ हमको समझ में आ गया, हमने उन कंडीशंस के अंदर प्रैक्टिस करी और मैच आफ्टर मैच वी केप्ट विनिंग. तो उसमें डेविस कप में क्या होता है कि आपके चार अलग अलग हाफ्स होते हैं, तो हम अपने हाफ के अंदर हार गए, मगर हारने के बाद में अपने हाफ में हम टॉप टू में आए. तो टॉप टू में आने के बाद में क्या होता है कि आपको किसी दूसरे हाफ के टॉप प्लेयर टॉप टीम के साथ खेलना पड़ता है. तो अगर हम मतलब दैट वॉज ब्लेसिंग इन डिसगाइज, अगर वहाँ पर हम लोग जीत जाते तो हमारा शुरुआत में मैच हो जाता जापान से, जापान से होता तो प्रॉबेबली उस दिन हम हार जाते. तो हमारा मैच हुआ दूसरी कंट्री से, हांगकॉन्ग से, यस हांगकॉन्ग को हमने वहाँ पर हराया, सेमीज में आए, सेमीज के अंदर हम जीते और अब फाइनल के अंदर जापान जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इट्स अ टेनिस एडवांस कंट्री और वो यूजुअली एशिया ओशियानिया का तो डेविस कप जीतते ही है फॉर मेनी मेनी ईयर्स. इसका कोई स्पेसिफिक रीज़न है क्यों? उनके साथ क्या होता है कि उनके जो ये प्लेयर्स होते हैं ना, दे प्ले टुगेदर, तो ये जो प्लेयर्स हैं इनके जापनी हैं, दे प्रैक्टिस टुगेदर फॉर मेनी मेनी मंथ्स किसी एक सेंटर के ऊपर आकर एज अ टीम. तो वो एक रीज़न होता है, दे आर एक्सट्रीमली अजाइल, वेरी क्विक, तो देयर मूवमेंट्स ऑन कोर्ट इज लाइक अ आई वुड से कि उनमें सारे एस्पेक्ट्स होते हैं कि वो एक डियर की तरह अजाइल भी होंगे और पावरफुल भी होंगे, लेग्स उनके बड़े स्ट्रांग होते हैं. वंस अगेन डाइट आल्सो प्लेज एंड जिम आल्सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल, सो दे आर लाइक. फिर हमारा वन मैच ऑल हुआ, फाइनली हम डबल्स में टाई ब्रेक में जीते. तो बट जो लोकल क्राउड का सपोर्ट था और ऑफिस वेयरर्स फ्रॉम दी association and everybody is sitting, oh my god, that was a day to remember. What is the one life lesson tennis has taught you?
ये मेरे को लाइफ में से मिला टेनिस से. अरे बहुत सारे मिले मगर वन आप पूछते हो टॉप ऑफ योर माइंड. सो द एवरी बॉल दैट इज कमिंग टू यू इज डायनामिक एंड गिविंग यू लॉट्स ऑफ अपॉर्चुनिटी टू फिनिश. सो इन लाइफ ऑल्सो एवरी डे कम्स विद लॉट ऑफ चैलेंजेस. इन दो चैलेंजेस देयर लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज विच आर हिडन. सो यू कैपिटलाइज. ओके तो ये बच्चों का प्रैक्टिकल जब प्रैक्टिकल सेशंस में तो आप सिखाते ही होंगे बट थ्योरेटिकली आप मोटिवेट करते हो उन्हें. मैं बच्चों से खूब बातें करता हूँ. आई टॉक टू देम एंड यू हैव टू बिलीव दिस दैट देयर आर 50% ऑफ द किड्स हु आर कमिंग टू मी दे आर कमिंग टू मी टू लर्न लाइफ लेसंस बियॉन्ड टेनिस. फॉर टेनिस वी हैव अ ब्यूटिफुल इको सिस्टम ओवर हियर एंड दिस इको सिस्टम द किड्स आर कमिंग प्लेइंग exercising and there's a holistic development. But when it comes to learning, I speak to them, they sit with me, they travel with me and because being Teacher's Day, today I receive a lot of messages. So 90% of the messages I have received one common line beyond Happy Teacher's Day: thank you for being the life coach of my child. So that gives me a lot of happiness. So ye messages parents ki taraf se bhi the. Parents ki taraf se. So that's really nice. Yes, I like it. So sir, now you have 6 MCs. Yes. Right? Yes. So how is your daily routine? How is it to maintain 6 MCs while at the same time coach? I have got time. Be called up to play for like be a coach for like Team India. Yes. So this is an administrative work. So beyond coaching, I have to do the job of a mentor. I have to do a job of a manager, of an administrator. So about these centers, when we are talking, there are two centers which you'll find me most of the time. Rest of the centers are looked after by my senior coaches. So because I have very big team as on date and these coaches have become extremely experienced and at one point of time everybody needs a lot of growth and I want them to be associated with me and I want these coaches also want to be associated with me. So we have given them a setup where they work on the philosophy of the same pattern what we are doing over here. We source them with all the technical know-how and I visit these places seldom and these coaches would always be coming and serving our these two centers which are prime every day for 2 hours and then they do whatever best they can do for themselves for their growth. So this is giving those kids the opportunity playing at other center and becoming better, these coaches the sense of accomplishment and the opportunity to the entire ecosystem to have the interaction among all the centers coming matches playing and a good integration. So Indore mein jo in the NS ka ecosystem hai, that is another thing. National level pe do you like are you happy with the type of ecosystem we have, jo levels humne bana rakhe hain to promote players, because I feel cricket mein sabse zyada hai. डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो गया, नेशनल लेवल पे हो गया, डू यू फील लाइक कि टेनिस डिस्ट्रिक्ट लेवल पे नहीं है, स्टेट लेवल पे कम है, टूर्नामेंट्स की कमी कहीं पर भी नहीं है, लॉट ऑफ टूर्नामेंट्स. अब क्या है कि देयर शुड बी मोर मोटिवेशन अमंग द किड्स, देयर शुड बी मोर एजुकेशन अमंग द कोचेस and there should definitely be more money flowing. If the money is flowing, then the kids are more secure, those talented kids. And then I'm very, very sure they'll come up and do wonders around, for sure. What's the money thing? Like from what I've seen, even people on the ATP level, are not like earning crazy because it's still expensive to take your entire team to different countries, different cities every day. How do you think like there will ever be a point where the top 100 at least start making? Top 100 makes enough money. So it is beyond top 100. See, between 101 to 150,
they make shallow margins in the profit. Between 150 to 200 are those who reach their break even. And beyond that, they are struggling. They are struggling back. But those who are in top, they make dirty money. So much. I'll tell you. आप सोच सकते हो अगर आपने एक ग्रैंड स्लैम सपोज यूएस ओपन जीता है तो इंडियन करेंसी में आपने कितने पैसे जीते करोड़ अब वो चांसेस तो आपकी एबिलिटी पे है मगर ऐसा नहीं है कि अब वो 128 प्लेयर्स खेल रहे हैं वहाँ पर उसमें से एक जीत रहा है मगर इस तरह के चार ग्रैंड स्लैम है मगर 52 वीक्स के अंदर वन ऑफ द अदर टूर्नामेंट हो ही रहा है चैलेंजर्स हो रहे हैं 250 हो रहे हैं 500 हो रहे हैं थाउजेंड हो रहे हैं तो देयर लॉट ऑफ टूर्नामेंट्स विच आर टेकिंग प्लेस देयर इज लॉट ऑफ मनी ऑल अराउंड बट यू रियली हैव टू एक्सेल एक्सेल टू द टॉप 100 एंड आफ्टर दैट एनरोलमेंट एंड ऑल उनका तो खैर कोई वो ही नहीं है ब्रैकेट ही नहीं है ब्रैकेट ही नहीं है मगर जो टॉप 100 में होता है या टॉप 150 में होता है या टॉप 200 में होता है वो रिटायरमेंट के बाद में अगर अपना टेनिस सेंटर भी चलता है ये लॉट ऑफ किड्स आर कमिंग इन तो एज ऑन डे इन एमपी आल्सो इफ देयर आर व्हाटएवर नंबर ऑफ कोचेस सो दे आर हैप्पीली living. So tennis has given them opportunity better than probably what a postgraduate would have done. Yeah. So that much and these coaches are not international players. They're not even national players. But they had the sense of coaching, they had the inclination and they learned how to coach, they educated themselves for coaching and now they are doing good for them. एजुकेशन और कोचिंग से मुझे एक क्वेश्चन आया कि टेनिस में एक बहुत बड़ी सीरियस इंजरी है जिसको लोग यूजुअली सचिन की इंजरी से जानते हैं व्हिच इज टेनिस एल्बो सो व्हाट इज टेनिस एल्बो और कैसे लाइक हाउ डू यू लाइक अगर किसी को हो रहा है तो क्या करना चाहिए आयरनिकली टेनिस एल्बो टेनिस प्लेयर्स को बहुत कम होता है क्योंकि उनका वो मसल बहुत स्ट्रांग होता है तो अगर किसी को है Of course, go to a good physiotherapist, take good treatment. The best way is to do the ice fomentation. So, give rest, do a lot of stretches and strengthen your muscles to make it stronger. So, वो तो किसी भी injury होती है. Your injury is directly proportional to the amount of load you are giving to a particular muscle and the shock what you have given at a given point of time. तो वो trauma है तो उसको उस तरह से treat किया जाए अगर वो overused injury है तो उसको उस तरह से use किया जाए But tennis में सबसे common injury क्या है? Back? Back. ACL? नहीं, ACL नहीं है. Ankle vulnerable. कि आप दौड़ रहे हो गिर गए so that's an accidental injury अगर अगर स्पोर्ट से एसोसिएट किया जाएगा तो इट वुड बी अ ओवरयूज इंजरी एंड इट वुड ऑलवेज बी अ ब्लैक इंजरी So for a very long period of time, Sania Mirza was the face of Indian tennis, right? Still, yeah, she still is. Like, just आपने बताया कि she's like Indian people or Asian people, they start late, but उनका consistently. Now she's 40, but no, she's not 40. She's not 40. Chirag, you told me that she's around 40. Around 40. Let's say around 40. So, who do you think is the next phase of Indian tennis? There's a girl called Ankita Raina who is playing, who is struggling. Karman Kaur Thandi, she is also playing, struggling. But for them to make it as strong what Sania is, they have to work really hard. हम lack कहाँ कर रहे हैं? Lack कहाँ कर रहे हैं? मतलब क्योंकि see जो बड़े players हैं जो let's talk about जो टॉप 100 प्लेयर हैं हु आर मेकिंग मनी उनके पास है कि वो फॉरेन लैंड पे जाए फॉरेन कोचिंग ले सब कुछ उनको वहीं पे मिल रहा है बट फिर हम कहाँ लैक कर रहे हैं मैंने आपको शुरू के अंदर बोला था कि एक जीन्स है जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है तो कहीं तो वो है फिर मैंने हमने बात करी थी लिबरलाइजेशन की वो कर रहा है तो इवेंचुअली हम उसमें भी आएंगे
और नंबर ऑफ टूर्नामेंट्स अब इंडिया में जब ज्यादा होने लगे हैं तब क्या होगा कि हमारे जो प्लेयर्स बाहर जाकर रैंक नहीं बना पाते थे उनकी रैंक बनेगी और उसमें से टैलेंटेड प्लेयर्स ऊपर आकर प्रोबेबली दिल डू बेटर। इन सब टेनिस में सर डेटा एनालिटिक्स का क्या काम है और लाइक आप कैसे करते हो यहाँ पे? हम कैसे करते हैं, अभी आप जब आए थे प्रोबेबली तो यहाँ पर कुछ टेस्टिंग चल रही थी। ओके, सो वी हैव अ सिस्टम इन विच आर किड्स आर टेस्टेड ऑन डिफरेंट पैरामीटर्स, हाउ दे रन, हाउ फास्ट दे रन, व्हाट इज देयर एजिलिटी, व्हाट इज देयर लोअर बॉडी स्ट्रेंथ, हाउ प्रोबेबल आर दे टू द इंजरी, हाउ वी कैन सिक्योर दैट इंजरी। So we have outsourced one software. It's a Dubai-based company, जो हमको help कर रही है इस चीज़ में। फिर we are using another software to know and understand कि बच्चों का swing कितना सही है, उनका क्या index होता है swing का। ये सारी चीज़ें होती हैं क्योंकि बिना डेटा के तो आज की तारीख में आप काम कर ही नहीं सकते। क्योंकि इफ यू आर नॉट डूइंग योर नेबर वुड बी डूइंग इट, द वन हु इज डूइंग इट, बट विद द डेटा हाउ यू आर यूटिलाइजिंग इट, दैट इज एक्चुअली मोर इम्पोर्टेंट। तो हमारा जो सॉफ्टवेयर है दैट हेल्प्स अस टू गिव द इंटरप्रिटेशन ऑल्सो एंड विद इंटरप्रिटेशन इट गिव्स अस द रिकमेंडेशंस ऑल्सो कि इस चीज को आने के बाद में इसकी एक्सरसाइजेस क्या होंगी, कितने वीक की होंगी, कितना बड़ा साइकिल होना चाहिए उसका, मेसो साइकिल क्या है, माइक्रो साइकिल क्या है, मैक्रो साइकिल क्या है, फिर उसके बाद में आप रीटेस्ट करो और फिर मालूम पड़ेगा। सो नाउ थिंग्स आर गेटिंग वेरी वेरी सिस्टमैटिक एंड ऑर्गेनाइज्ड एंड थैंकफुली वी हैव एक्सेस टू ऑल ऑफ दिस। So this is like अभी एक major part हो गया ये भी टेनिस का कहीं ना कहीं data analytics, but अगर उसके you cannot survive तो उसकी भी आपको education होती है, मतलब उसकी भी तैयारी होती होगी coaches की side से, because coaches को ही ये data interpret करना है। नहीं मैं बोल रहा हूँ ये हमको जो software है वही कर दे रहा है। अच्छा, बावजूद उसके our physiotherapist and our top line coaches who are interested, so every week ever since we have bought this software they have a 3 hours class for this specific education और वो हमारा चालू हो चुका है एंड 50% ऑफ आवर नंबर ऑफ टोटल किड्स हैव ऑलरेडी बीन टेस्टेड आल्सो। सो अब एक मेरा कंसर्न है थोड़ा कम टेनिस से रिलेटेड, बट एज वी हैव सीन लाइक फॉर एग्जांपल भाग में कब आ गई, एवरीवन गॉट इनटू रनिंग, यस चक द इंडिया, काउंटलेस ऑफ क्रिकेट मूवीज पीपल गॉट इनटू क्रिकेट, चक द इंडिया ऑब्वियसली पीपल गॉट इनटू हॉकी। मतलब उसने तो पूरा मतलब सिनेरियो ही चेंज कर दिया फॉर फीमेल्स टू पार्टिसिपेट इन द गेम। कैसे? The kind of glory what she got, the kind of attention what she got, the way she carried herself. Yeah. So every parent then wanted their child to play a sport. तो उन्होंने अगर उनके पास में accessibility tennis की थी तो उन्होंने tennis में डाला, अगर उनके पास badminton की थी तो उन्होंने badminton में डाला, cricket की थी तो cricket में, मगर Sania made this change और मैं I will definitely advocate that. Because एक cricket के अलावा भी बाकी sports में जानने के लिए बहुत कम ऐसे faces रहे हैं इंडिया में, because कहीं ना कहीं हम लोग cricketers की बात करते हैं, but जब बात हो tennis की तो at least now we have like जब मल्टी स्टार्स होंगे ना तो स्पोर्ट्स की ग्रोथ बढ़ेगी एंड फॉर दैट द मीडिया प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल, क्योंकि हीरो तो मीडिया ही बनाता है। तो अगर आप ज्यादा हीरोज बनाओगे तो एस्पिरेशन ज्यादा होगी, पार्टिसिपेशन ज्यादा होगा, फिर ग्रोथ ज्यादा होगी, डेवलपमेंट ज्यादा होगा, रिजल्ट ज्यादा आएंगे। तो दैट मोटिवेट्स अ लॉट। आज अगर मुझको दिखता है कि फलाना कोच का बार बार बिलबोर्ड पे वो हो रहा है तो आई वुड ऑल्सो वॉन्ट टू डू समथिंग वॉट दैट कोच इज डूइंग एंड माई फेलो कोचेज वुड ऑल्सो वॉन्ट टू डू द सेम। इट प्लेज इंपॉर्टेंट। मैच के पहले हाइप अप करने के लिए आप क्या करते हो खुद को, क्या करा करते थे? नहीं वार्म अप करता था और मैं तो बिल्कुल उसमें ओवर ड्राइव भी रहता था हमेशा। डू यू हैव सम लाइक वियर्ड ट्रेडिशन लाइक नडाल हैज दिस लाइन वाला थिंग
bottles to Oshini. I used to pull my shots often, jo Nadal bhi karta hai na. So I also used to pull my shots during. उसके पहले कुछ वो था क्या जिसे कहते हैं टोटका, जिसे टोटका था कुछ ऐसा? टोटका उठका मेरे को कुछ भी नहीं. हाँ कोई टोटका नहीं है. और मतलब मैं तो खुद ही जिन हूँ. ओके. इसके अलावा लाइक मेरा एक फ्रेंड है, यूनिवर्सिटी में दोस्त है, कि रिस्ट बैंड का कोई लेना देना है टेनिस में या अब वो सिर्फ एक स्टाइलिंग एक्सेसरी हो गई है? नहीं, रिस्ट बैंड का ही नोस इट, इन्होंने पहना हुआ है. देखो ये इसी से स्टाइल के लिए है. ऋषभ नेम इज ब्लैक पैंथर, नॉट दिस ब्लैक पैंथर. माय हेडबैंड नॉट दिस ब्लैक पैंथर. अच्छा, टेल मी वन पीस ऑफ टेक यू कैन नॉट लिव विदाउट टेनिस में, अगर ऐसा कुछ है टेक तो. मोबाइल है, मोबाइल के अंदर ही सारी एप्लीकेशंस होती हैं, सब कुछ होता है, यू नीड दैट ऑलवेज. हां, सो लाइक डू यू हैव सम टेनिस रिलेटेड एप्लीकेशन? सो मेनी. कौन सी तीन आप बेस्ट एप्लीकेशन सजेस्ट करोगे एंड व्हाई? तीन बोल रहे हो बाबा. चल आप एक बता दो. टॉप वन की गो टू, मेरी गो टू एप्लीकेशन इज दिस एंड व्हाई. अगर टेक्निक की बात करते हैं तो यू टेक डार्ट फिश. तो डार्ट फिश से आपको सारी टेक्निक, स्लो मोशन, एनालिसिस, सब कुछ आ जाएगा. मतलब वो आप रिकॉर्ड कर सकते हो उसमें खुद को? यू कैन रिकॉर्ड एंड देन इट गिव्स यू अ वंडरफुल एनालिसिस. रियली? यस. सो मतलब बेसिकली मैं खुद को रिकॉर्ड कर सकता हूं? एवरीवन इट्स लाइक, हां क्या चीज? फॉर बिगिनर्स हु आर जस्ट कमिंग इनटू टेनिस. नहीं, दे ऑलवेज नीड अ कोच. बिकॉज़ पोस्चर अगर गलत है, दे ऑलवेज नीड अ कोच. क्या यार, हमारे क्या नौकरी पे लात मारोगे क्या? व्हाट आर यू टॉकिंग यार? बट इनिशियली मतलब यू डू हैव अ पॉइंट ना, कि अगर आप स्टार्टिंग में आपने अपना कुछ पोस्चर गलत ले लिया या अगर आपने टेक्निक्स कर ली तो फिर बाद में उसको सुधारना बहुत मुश्किल है, बिकॉज देन इट्स अ मसल मेमोरी, राइट? नहीं सुधार सकते. हां, तो टू अनलर्न इज मोर डिफिकल्ट देन टू लर्न. या वेरी वेरी डिफिकल्ट. व्हाट्स द बिगेस्ट चैलेंज यू फेस इन टेनिस दीस डेज? डिड यू एवर हैव टू अनलर्न समथिंग, लाइक एज अ किड वर यू लाइक you watch something and you were like, yeah, I'll try this, and then your coach was like, nice. That was good. No bragging, but only facts. We'll humbly move on. So it's it. We'll take one more question and then we'll move to... then you finish that and I'll go to that segment. So, if you had to build a player from the ground up, you can pick forehand kisi aur player ka, you can pick backhand kisi aur ka, kisi aur ki, yeah, turning kisi aur ka, looks chirag ke, haan, two good ho jayega na bhai, maybe. So what would be your ideal player? The ek ek uthake, haan, then I'll make it a bit more challenging. Only current active players, so Nadal, Federer, out, they're not playing. Okay. तो किन की कौन कौन से प्लेयर्स की आप स्ट्रेंथ्स लेके एक कंप्लीट प्लेयर बनाओगे? मेंटल एबिलिटी हम लेंगे जोकोविच की, एजिलिटी हम लेंगे अल्कराज की, हम सर्विस लेंगे सिनर की, और हम जो ग्राउंड स्ट्रोक है वो मतलब बैकहेंड हम दिमित्रोव का ले लेंगे. अगर आपका प्लेयर तैयार है, फोरहैंड नहीं बोला तो फोरहैंड के अंदर मिस्टर साजिद की साजिद का बोलना नहीं, एक्चुअली देयर इज वन एप्लीकेशन. उस एप्लीकेशन के अंदर क्या होता है कि यू रिकॉर्ड योर स्ट्रोक एंड देन इट इज गोइंग टू गिव यू नंबर. हाँ, तो उसमें प्रोफेशनल्स का भी आप डालते हो. तो उसमें हमने कोचेज हम लोग बैठे थे और हम लोगों ने एक दूसरे को रिकॉर्ड किया. तो सम ऑफ आवर कोचेज रीच 60, 65, 70 जो जब हमने इनका देखा प्रोफेशनल्स का डालकर तो उनका आया 80, 81. तो साजिद सर ने भी डाला उसके साइज का हाईएस्ट आया. क्या बात कर रहे हो, इट वाज 89. Oh, really? It was, तो उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन का रिकॉर्डेड वीडियो जो था उसके अंदर उससे ज्यादा मार्क्स नहीं दिख रहे थे. Yeah, maybe we should.
कितना टफ है कितना क्या है बट सो विल मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट सेगमेंट द नेम ऑफ दिस सेगमेंट इज लेट्स नो मिस्टर साजिद आउटसाइड ऑफ टेनिस सो आई विल आस्क यू सम क्वेश्चंस जो कि टेनिस से रिलेटेड नहीं है इट इज मोर ऑफ अ लाइक पर्सनल वाला चीज राइट हाउ पर्सनल विल सी यू कैन डिसाइड इफ यू वांट क्वेश्चन नंबर 1 व्हाट इज योर एटीएम पिन एटीएम पिन 01345689202 सो माय फर्स्ट क्वेश्चन इज What's the first thing you do when you wake up in the morning? Do you have a ritual? Yes. After I wake up, I wash my face. Yeah. I offer namaz. I take bath and then I go for tennis. Okay. What's one skill you wish you could instantly master? Instantly master. Yeah. मतलब ऐसा कि यार ये मेरे को आज आ जाए मैं इसको master कर लूँ मजा आ जाए. But not tennis. And not tennis. Outside of tennis. Guitar. Guitar? हाँ. Really? हाँ. तो कभी try किया guitar? करा. फिर? नहीं कर पाया. नहीं कर पाया. मतलब इतना patience नहीं था इतना time नहीं मिला. हाँ. Strings को ऊपर नीचे किया. हाँ. फिर मैंने अपनी बेटी को बोला यार तुम सीख लो यार. तो बोला why should I यार? यार guitar. I learned that. सितार अरे दैट सॉन्ग अच्छा आई डोंट नो ट्विंकल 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 मैं तो वो तो उतर चला करते व्हाट्स द मोस्ट रीसेंट बुक यू हैव रेड रीसेंट बुक पुरानी थी मतलब दोबारा मैंने पढ़ी अभी यार स्पेंसर जॉनसन की थी हू मूव्ड माय चीज ओके अच्छी थी मतलब पहले भी पढ़ चुका था मगर क्योंकि रीसेंट बोल रहे हो तो दोबारा मैंने ये पढ़ी है ना अगर किसी के किन्हीं भी तीन लोगों के साथ आपको डिनर पे जाना है तो आप किसको चूज करोगे अलाइव और डेड कोई भी डजंट मैटर तीन लोग अच्छा टेनिस प्लेयर भी डाल सकते हो एक एक नाम लिया करो यार तीन एप्लीकेशन तीन साइट आप किसी एक के साथ आप ऐसे ही बोल दो कि कोई टेनिस प्लेयर के साथ चलो कोई टेनिस प्लेयर के साथ एनी वन टेनिस प्लेयर रोजर रियली क्या लगता है कैसा लाइक नडाल से पूछा रोजर के बारे में ऑफ कोर्स तो बोला कि क्या पसंद करते हो ऑन कोर्ट ऑफ कोर्ट वगैरह के बारे में तो बोला मेरी गर्लफ्रेंड बन जाए बट आंटी योर फ्रेंड डिड यू ग्रो अप वाचिंग डिड यू ग्रो अप वाचिंग आप मिले ऐसा तो डू यू फील लाइक एक्सट्रीमली हम्बल लोग हैं ये एक्सट्रीमली हम्बल आई मेट दीज पीपल रियली अरे आप सोचोगे नहीं ऑफ कोर्स इन लोगों के पास में जो सिक्योरिटी होती है वो रोक देती है सब करना बट यू नो इफ यू आर गोइंग एंड इफ यू आर गोइंग एज अ कोच ऑफ द नेशनल टीम एंड ऑल यू आर रिगार्डेड आल्सो मगर ये लोग तो इनमें ह्यूमिलिटी तो इतनी होती है कि जिसकी कोई हद नहीं तो दे आर द बेस्ट पीपल आप किन से मिले हो जोकोविच नडाल एंडी मरे और बर्डिच मतलब ऑल दीस यू हैवंट मेट फेडर What's your favorite way to unwind after a long day? Favorite way to unwind? I listen to the music. What type of music do you? Hindi pop. जैसे लेटेस्ट अगर बात करें तो अनुव जैन वगैरह मुझको पसंद आता है अभी वो उसका जो कॉन्सर्ट हुआ था गए थे नहीं नहीं अनुव जैन राइट अनुव जैन या अनुव जैन अनुव उसमें बारिशें हैं What do you think ki, just because you have a daughter? My favorite is Kribala because my daughter listens to this fellow. Not bad. Agar tennis current profession nahi hota, just because you have a lot of degrees as well, what do you think ki aap kya kar rahe hote? If you were not a sportsman, huh? Really? Main agar nahi hota, to probably...
में क्या करता है ना, मैं फाइनेंशियल बैंकर होता, मैंने काम भी किया है, आई वर्क इन IDBI एज अ LCBD मैनेजर, बहुत छोटे से टाइम के लिए किया है, मुझे जब आपको जाना ही नहीं था तो ये सारी डिग्रीज और ये सब का क्या, क्यों मास्टर्स, मल्टीपल मास्टर्स, बिकॉज़ आई हैव या बस लाइक मेंटली था कि आई कैन डू दिस, कि किसी के सामने ब्रैगिंग राइट्स चाहिए थे आपको? पहला मास्टर्स तो इसलिए किया कि फादर ने बोला, उनको यकीन नहीं था कि दैट आई विल बी एबल टू मेक लिविंग आउट ऑफ द टेनिस एकेडमी और टेनिस कोचिंग, सो ही सेड दैट यू डू व्हाटएवर यू वांट बट यू फिनिश योर मास्टर्स फर्स्ट. ठीक है, ये पहला मास्टर्स किसमें था? ये मास्टर्स था मेरा मार्केटिंग में. ठीक है, फिर उसके बाद मैं खुद ने फाइनेंस के अंदर कर लिया. क्यों कर लिया? जानने के लिए, समझने के लिए चीजों को, और शौक था. दैट्स रियली नाइस. व्हाट्स द वन हैबिट यू आर ट्राइंग टू लीव? जैसे मेरा नेल आर्टिंग हो गया, चिराग का सैटरडे नाइट पार्टीज हो गई. क्या होता है कि गुस्सा आ जाता है, तो मैं चाहता हूँ कि अब तो काफी कंट्रोल रहा, बट आई स्टिल वॉन्ट टू बी मोर कम्पोज्ड एंड मोर बैलेंस्ड पर्सन इन टर्म्स ऑफ शोइंग इफ आई एम एंग्री. ओके, दैट इज वन. कभी इस गुस्से के चक्कर में कभी दिक्कतें हुई हैं? मतलब जब यंग थे तब एकदम हाँ एग्रेसिव तो हो जाता था. आई यूज्ड टू गेट एग्रेसिव. सो लाइक मतलब नेवर ब्रेक अ रैकेट? नेवर. ऑन कोर्ट? यस. व्हाट्स द बेस्ट एडवाइस यू हैव एवर रिसीव्ड, टॉप ऑफ योर माइंड, जो भी है? माय मदर, माय मदर गेव मी, शी टोल्ड मी there'll be always two ways, and pick up the way that suits your heart. Oh. So this is what she told me. She did not say that sahi rasta lena, galat lena, tough lena ya easy lena. Unhone bola that suits your heart. Oh, that's really nice. And what's your go-to comfort food? Comfort food kya hota hai go-to? Like matlab jaise dal chawal. Like for me. Like that. Gives you a nostalgic feel. अच्छा ऐसा? हाँ वैसा मतलब. हाँ फ्रूट कस्टर्ड. ओह नाइस नाइस. एंड इफ यू हैड लाइक नो रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर अ सिंगल डे, क्या लगता है कैसे स्पेंड करोगे? कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं. नहीं कुछ भी नहीं यार, वैसे करो जैसे आज करो. आई डोंट फील माय सेल्फ टू बी caught under the responsibility. अच्छा हाँ, मतलब वो वाला प्रेशर नहीं है? बिल्कुल नहीं है. हाँ. मतलब I do lot of work morning till evening, but it doesn't feel like a responsibility. Not at all. Yeah. Not an ounce even. Not an ounce even. So all those coaches who are working with us, I'm accountable to their good living. All those kids who are playing with us, I'm accountable to their growth. So but all this has become so organic and so easy that I don't feel myself that I'm working for it. It seems to be that I'm stealing with it. Okay, what's a hidden talent most people don't know that you have? Jaise kehte hai na urti chidiya ke pankh gin lete hain, to main 300-400 urti chidiya hu ki aawaz या उड़ते हुए देखकर बता सकता हूँ कि कौन सी चिड़िया है, कौन सी स्पीशी की है. रियली? या हां, मतलब आपके आई कैन रिकॉग्नाइज ट्रीज आल्सो, आई कैन आइडेंटिफाई बर्ड्स आल्सो. ये कहां से चालू हुआ, ये कैसे? आई नो बट लाइक 300-400 लाइक ये कहां से? लाइक जी आई एम वेरी क्लोजली एसोसिएटेड विद वन एनजीओ कॉल्ड द नेचर वॉलंटियर्स. तो we have done lot of projects also for the conservation of biodiversity, for conservation of
natural resources, and I have been part of it, and I have led a lot of birds driven projects. तो मुझे शौक था जंगल जाने का. जंगल इंडिया में बात होती है तो वो होते हैं अपने टाइगर रिजर्व. टाइगर रिजर्व में पहले तो टाइगर दिखते थे, फिर बाद में दिखना बंद हो गए. अब फिर भी टाइगर तो देखने जाना था. जब टाइगर नहीं दिख रहा था तो कुछ और तो देखना था. जो कुछ और देखना था तो उसके अंदर मैंने बर्ड्स को जानना पहचानना शुरू कर दिया. इंडियन पैराडाइज फ्लाई कैचर, इसको दूध राज भी कहते हैं. और ये एमपी की स्टेट बर्ड भी होती है और बड़ी खूबसूरत होती है, सफ़ेद रंग की. इसको इसके ऊपर सर पे ताज होता है और काला मुंह होता है और नीचे से पूरी सफ़ेद होती है. इसका एक मॉर्फ होता है जिसमें ये रूफस कलर की होती है. बहुत बहुत खूबसूरत बर्ड. एंड व्हाट डू यू वांट? रेयरेस्ट बर्ड यू आई स्पॉटेड, फ्लोरिकन. फ्लोरिकन को हिंदी में कहते हैं खरमोर. तो ये बर्ड ऐसा होता है सिर्फ बारिश के दिनों में ग्रासलैंड्स में आता है. अच्छा. और उस टाइम वहां पर मेटिंग करता है. तो सरदारपुर इंदौर से आगे एक जगह है, वहां पर इसकी सेंचुरी है. वहां पर अब पहले तो मतलब बहुत आया करते थे, मैंने तो बहुत नहीं देखे. ये स्प्रिंग की तरह ऊपर उछलता है और दिस इज ये उसका कोर्टशिप रिचुअल होता है. बड़ा अमेजिंग बर्ड होता है. तो खरमोर जो है हो सकता है एक्सटिंक्ट हो जाए. मतलब बहुत ही कम बचे हैं हमको, बहुत बहुत कम. यहाँ पर यहाँ पर एक माइग्रेटरी बर्ड आता है जिसका नाम है फाल्कन, पेलेग्रीन फाल्कन. तो आई वाज द फर्स्ट पर्सन टू हैव स्पॉटेड एंड आइडेंटिफाइड दिस बर्ड इन इंदौर. तब तक स्पॉट नहीं हुई थी. तो ये यहाँ पर आकर ऊपर बैठता है ऊंचाई पर और इतना फास्ट होता है ये तो रास्ते में पिजन्स को पकड़ता है. तो मैं तो चाहता हूँ बहुत सारे पेलेग्रीन फाल्कन आ रहे हैं. What's the one goal you are currently working on? My goal is genuinely to have one Grand Slam champion coming from our city. From our city? From our city. Yeah. And I see talent in a child. I just see that child eventually will become. रास्ते में उसका कुछ भी हो जाता है तो मगर हर वक्त दो तीन बच्चों पे इस तरह से मेहनत करने में कभी कमी नहीं रखना चाहिए. और मेहनत करने का वक्त जितने छोटे हो उतना ज्यादा है. अगर वक्त पे मेहनत नहीं करी और वक्त पे आपने वक्त की इज्जत नहीं करी तो फिर वक्त आने पर वक्त आपकी इज्जत नहीं करेगा. What's the one thing you have learned recently and जो कि आपको एक सरप्राइज लगा है? Learn मतलब as a skill? नहीं, skill नहीं, मतलब कोई भी ऐसी news, कोई भी ऐसी बात जो ऐसा लगे अरे मुझे पता नहीं था, मतलब काफी interesting है. सुनी? हाँ हाँ. अरे तो हाँ, अरे बिल्कुल अच्छी बात है. मुझको न्यूज आई कि स्टेफी ग्राफ एक्सपायर्ड और मैं बिल्कुल शॉक में था. और आई स्टार्टेड स्पीकिंग टू माय फ्रेंड्स अबाउट इट. तो एक दिन मेरे एक और दोस्त है, ही वाज अ पेरेंट ऑफ अ प्लेयर हु इज प्लेइंग विद अस. तो आपको क्या लगता है कि आप हमें थोड़ी बहुत ड्रिल्स करा के अगर हम देखें यू थिंक तो कुछ पैसे रखो पहले
एक बॉल उठाने के अच्छा और नहीं उठाया जो बैटिंग इज इलीगल बैटिंग थोड़ी कर रहे हैं तो सिखाने के लिए बोल रहे हैं ठीक है चल तू इधर आ इधर आ यू ट्राई थैंक यू भाई ये तो बहुत टफ है यार आप अभी आए 8-9 कर लिया थैंक यू बेटा आपका भी 8-9 कर लिया बिल्कुल यस चिराग कम ऑन देख गेम बॉल अंदर है Anesh, spare no horror. Come on, Chirag, come on. Good shot. But ठीक है, return किया तूने ठीक. आप लोग best player कौन है अभी यहाँ पे? ये जो डेफ ओलंपिक की तैयारी कर रहा है वो जो है द ब्लैक जर्सी नहीं द ब्लू जर्सी सभी अच्छे हैं कुछ करें चिराग रेडी चलू चालू करें क्या है पहले चल भाई कुछ नहीं फटी मेरी लग रहा है एक तो मैं रिटर्न करके रहूंगा रेडी भाई वो बहुत तेज मार रहे तुम जा भाई हर बार ये लग रहा है मेरा दादा बॉल प्लीज योर टर्न ओके यस चिराग कम ऑन कोई कर सकता है हम दोनों में तो तू चल अरे ठीक है राइट होगी तो उठा लोगे कम ऑन ठीक है अभी आप फेल तो हमारा नेक्स्ट तक कौन है नेक्स्ट कौन है थोड़ा बच्चा दू नहीं मतलब हम सर को चैलेंज करना चाहते हैं किसको सर को कर लो चैलेंज चलो आप हो जाओ चैलेंज भाई चल चल आता आ करो उसके बाद में आप आओगी क्या करना है इनके साथ क्या करना है क्या मैं करवा रहा हूँ मैं नहीं आप कर रहे हो सर यस सर क्या गलत मतलब एवरीथिंग इज रॉन्ग यू वांट अ प्राइवेट लेसन हाँ यू वांट अ प्राइवेट लेसन मेरे को एक सेकंड कुछ तो हमें चेंज करना पड़ेगा यस चिराग बहुत हो गई प्रैक्टिस हम प्रैक्टिस वाले लोग नहीं हम गेम वाले लोग हैं गेम वाले लोग हेलो हाँ लास्ट सर्व ले ले देन विल हैव गेम हाँ ये क्या गलत हो रहा है यार सॉरी अच्छा ओके ओके काफी हैवी है सर गेम रियली फाइव पॉइंट गेम क्या बताइए क्या यार ये तो बहुत गंदा हो रहा है चिराग यू नीड टू डू समथिंग हाँ चल चिराग वहीं रहना यश थोड़ा दम मार ना थोड़ा दम मार 1-0
let Anya play the points, है ना? नहीं, आप ऐसा कर लो. और चलो, चिराग, come on. चल चल चल, concentrate. ये इधर नहीं थी. क्या मैं चिराग पॉइंट ओवर. यस यस अरे डजंट मैटर. अरे थोड़ा तो कंसेशन मिलेगा. मैं एक सेकंड, डू आई हैव टू स्टैंड हियर ओनली और मैं आगे जा सकता हूँ? अच्छा ओके. चिराग वहीं रहना. 2-0 कम ऑन. चिराग यस. यस यस वेरी नाइस है चिराग. यस ये क्या है चिराग? किसी सब है. अच्छा था, बट ये वाला क्या कर रहा है? अच्छा पर अच्छा रिटर्न था, वो वाला अच्छा रिटर्न था. वसीम माय बैड. सर्व आप ही करो, सर्व आप ही करो. तो करेंगे ना, रुक जा अभी पहले. अरे राम चल. Three. I know, but drop. Bhai, come on. 3-2. We are close. Nahi, we are losing. कब वन से राज इस पर डिपेंड करता है. अन्य को इजी. यस कोच कोट्री. सब उनको करने दे, सब उनको करने दे. आगे हाँ इन है. सेट. गुड गेम. नॉट यू सर, आपने बहुत ज़्यादा टफ कर दी. सो एक फाइनल मैच अब हो रहा है मेरा और चिराग के बीच में फॉर 5 points. लेट्स सी. हाँ सो बस अब लाइक 5 more minutes है ना. हाँ ओके. Come on. ले. कवन तेरा भी दूसरों का टाइम वेस्ट नहीं करना है हमें.
फोर हुए हैं, एक पॉइंट चाहिए तुझे। खेल ले चला। अच्छा चल ठीक है, आई थिंक वी आर डन राइट, मतलब आई एम डन। हाँ नहीं नहीं नहीं, आई थिंक वी आर। Thank you guys for watching, liking, subscribing. That's been it this week with yes. Sajid sir and ITC. Sajid sir, what do you have to say about? Thank you so much. It was a wonderful time spent with you, and I'm sure you're going to come back to the tennis court. Definitely. And spread the message of this wonderful game everywhere. Yes. Aao aap log khelo. Yeah. Aur tennis bhi khelo aur dusre games bhi khelo. Definitely. Yeah, so like, thank you so much for like liking and subscribing to our like show. Please, like, we'll see you next week with another sport. Yeah, and today's headband and wristband was sponsored by Black. Not by, not my company's name. Thank you, Sajid sir. Once more. Thank you so much for watching. Yeah. Thank you. Subscribing. Keep it up, guys. Thank you very much. Bye.